बहुत ज़्यादा मुझे सर्दी खांसी हो गया है, इसलिए सॉरी फ्रेंड, मैं आप लोग के लिए एंटरटेनमेंट नहीं करा पा रहा हूँ। सॉरी प्लीज़। कल मैं आपको ज़रूर एंटरटेनमेंट कराऊँगा, लेकिन ठंड से बचिएगा, क्योंकि मैं शादी में गया था, रात को कैप नहीं लगाया, जिस कारण मुझे पसली और खांसी सर्दी फीवर सा हो गया है। आपको बचना है ठंड से फ्रेंड्स, ठीक है, क्योंकि आप लोग को भी वीडियो बनानी है ना और देखनी भी है। तब तक के लिए विदा लेता हूँ, कल मिलता हूँ दूसरे वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर।